अस्सलामुअलैकुम भाई व्यूअर, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मेरी छोटी सी रेसिपी है शवारमा बनाने की। बोनलेस का गोश्त लिया है, इसमें जो अज्जा ऐड होंगे, अदरक का पाउडर है, ये लहसुन का पाउडर है, चिली सॉस, सोया सॉस, चिली सॉस, नमक, ये अज्जा इस्तेमाल होंगे। सबसे पहले ये गोश्त है मेरे पास, इसको हल्का सा फ्राई करना है। कड़ी पाउडर 1 चम्मच, अदरक पाउडर 1 चम्मच, लहसुन 1 चम्मच, नमक हस्बे जायका, सोया सॉस, चिली सॉस। शावरमा के लिए जो गोश्त है ये बिल्कुल पक गया है। इसमें जो अज्जा मैंने ऐड किए हैं यही ऐड करने हैं, लेकिन इसका आप टेस्ट देखिए, बहुत अच्छा टेस्ट आपको मिलेगा। शावरमा के लिए जो रोटी मैं इस्तेमाल करूँगा वो मैं खुद बनाई है। पतली सी रोटी जो है वो इस्तेमाल शावरमा के लिए होती है। शावरमा के लिए रोटी मैंने बनाई है। ये चीज़ है, एक जो है ये चीज़ में बनाऊंगा शावरमा, एक शावरमा जो है वो मायोनीज़ में बनाऊंगा मैं। ये चीज़ है माशाल्लाह। ये चिकन इसमें ऐड कर लिया है। इसमें और कुछ भी नहीं डालना, इसमें और कुछ भी ऐड नहीं आपने करना। ऐसे आप बनाएंगे शावरमा का टेस्ट बहुत अच्छा आपको मिलेगा। ये इसको मैं इसके ऊपर रखा है, ये बिल्कुल क्रिस्पी शावरमा बन जाएगा। अभी ये दूसरा जो शावरमा है इसमें मायोनीज़ ऐड करूँगा मैं। ये मायोनीज़ है, ये मायोनीज़ वाला शावरमा है। इसको भी ये बिल्कुल क्रिस्पी जो है ये शावरमा बनेंगे। ये देखिए इसकी लुक माशाल्लाह देखिए दोनों की। ऐसे बेशवारमा से अलबैग से जो शवारमे मिलते हैं सेम ऐसे वो शावरमे होते हैं। और यही जो मैंने ऐड किया है यही चीज़ें ऐड होंगी, यही अज्जा ऐड होंगे बिल्कुल, और टेस्ट भी बहुत अच्छा आपको मिलेगा। ये लुक देखिए इसकी, ये बिल्कुल क्रिस्पी शवारमा बना है। ये आप ऐसे तरीके से बनाएंगे इंशाल्लाह आपको बहुत जायका आएगा और टेस्ट भी बहुत ज़्यादा मिलेगा आपको माशाल्लाह। बेहतरीन जो है ये कट भी लग जाएंगे। ये देखिए माशाल्लाह सेम कट भी वैसे लगे हैं और क्रिस्पी भी वैसे ही बने हैं। एक को मैंने फेवल में पैक कर लिया, एक को आपको दिखाने के लिए कट लगाए हैं। ये देखिए माशाल्लाह लुक देखिए, इधर से देखिए वो क्रिस्पी भी बने हैं। अच्छा शवारमा लगता बना छड़िया तुसी। हाँ जी शावरमा बनाया। मैं ना वेखा जी बड़ा मज़ेदार लगता है वैसे। बेशवारमे वाला शवारमा बनाया। अच्छा बिना माल पाया दी माल थले डिग गया। बेशवारमा की खाना है सब है, शवारमा बेशवारमे भी कट गया जी। सेम लुक आई है उस तरह की।
मैं ना माशाल्लाह बड़ा ही जबरदस्त बने, बड़ा अच्छा सारा ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਿਕਨ ਇੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ। वीडियो सारी बनाई जी। ਹਾਂ ਵੀਡੀਓ ਇਹਦੀ ਸਾਰੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਰੈਸਪੀ ਸਾਰੀ ਦੱਸੀ। चेक करो ऐसा चेक करो, पूरा मजेदार गरम गरम खाना है।